दोस्तों क्या है ना, हमें अपनी बीमारी को कभी भी हल्के में नहीं लेना चाहिए, नहीं तो उतना दिक्कत आ जाती है। पहले 2-3 दिन तो ठीक रहती है, उसके बाद फिर परेशानी आती है तो हम इधर उधर भागते हैं। दोस्तों यहाँ पे ना 15 दिन से खांसी चल रही है, तो 15 दिन से खांसी चलने का इलाज सिर्फ एक ही है कि आयुर्वेदिक दवाई ले ली जाए। आयुर्वेदिक दवाई लेने से क्या है कि साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होंगे और खांसी भी जल्द से जल्द ठीक हो जाएगी, और मुझे असर भी वही करती है। तो इसीलिए जल्दी से जल्दी आयुर्वेदिक दवा का सेवन शुरू करना पड़ेगा। एक 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13। यार ये बहुत ही गजब का 1080 है। 6 पत्ते दिए मैंने। हाँ भूल जाओ। तो यहाँ पे मेरे पास 5 रुपये खुले आए थे, तो समझ नहीं आया मैं उसका क्या करूँ, इसलिए मैंने काढ़े के साथ साथ न्यूज़पेपर भी ले लिया है। तो न्यूज़पेपर एंड काढ़ा, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैंने अपने बालों से तंगा के अपना पूरा खोपड़ा खाली करवा दिया है। जैसे आप देख सकते हो मैं ऑलमोस्ट गंजा हो चुका हूँ, ऑलमोस्ट। तो काढ़ा यहाँ पे पूरी तरीके से उबाल मार रहा है, और ये लगाई ये, और उसके बाद